और क्या होगा अगर इसके ऊपर रोलर चढ़ा दिया जाए। ये वीडियो चल रहा था, अभी फोन एकदम कंडीशन एकदम ऑन है यार, देख सकते हैं। बाकी जो फोन है, ओह माय गॉड, अब पीछे लेते हैं। काफी खतरनाक सा एकदम खराब हो चुका है जिस प्रकार से। और ये होता है जब हम इस फोन के ऊपर रोलर